మనం ఇంకోసారి హిస్టరీ క్రియేట్ పోనీకి వెళ్తున్నాము. మీరందరికీ తెలుసు, ఇప్పుడు రిలీజ్ అయిన మూవీ 2 వీక్స్ బిఫోర్ దావత్ షాదీ సూపర్ హిట్ నడుస్తుంది. అన్ని థియేటర్ల హౌస్ఫుల్ నడుస్తుంది. తర్వాత ఈ గర్మీ గర్మాలో ఇంకో మూవీ రిలీజ్ చేయనికే సేమ్ బ్యానర్ తోటి చేయాలి. మళ్ళీ ఇంకోసారి హిస్టరీ ఏమున్నదంటే, ఫస్ట్ టైం మన ఒక డాలీవుడ్ మూవీ, హైదరాబాదీ మూవీ ఇన్ కొలాబరేషన్ విత్ 2 US ప్రొడక్షన్స్ మనం చేస్తున్నాము. సలీం అండ్ జహాంగీర్ ఇన్ అమెరికా అని అనుకున్నాము. ఆ పేర్ ఈజ్ అ సెలబుల్ పేర్. సలీం అండ్ జహాంగీర్ అంటే హైదరాబాద్ మూవీస్ ఫేస్. వాళ్ళకి మనం అనుకుంటేనే నగు వచ్చేస్తుంది. ఎట్లా అంటే, నాకు చాలా మందితో మాట్లాడదాం, వాళ్ళు ఏమంటున్నారంటే, అరే ఉన్క చెహరా దేఖేతో హమ్కు హస్తి ఆతి భయ, మూవీ మీ నేను దేఖే లేకిన్ ఫోటో దేఖేతో హస్తే. అట్లాంటి ఇద్దరు. మళ్ళీ ఇంకోసారి ఫ్యామిలీ ఎంటర్టైన్మెంట్ లాగా ఇది షూటింగ్, 50% US చేయాలి, 50% ఇక్కడ హైదరాబాద్లో చేయాలి. ఇది ఫస్ట్ టైం అవుతున్నది డాలీవుడ్ మూవీస్లో. జిస్కో డాలీవుడ్ కహా జాతా హై కే లియే ఏక్ ప్రౌడ్ మూమెంట్ హై యే కే హమారే సాత్ जनाब इफ्तिखार शरीफ साहब, जो कि फर्स्ट ड्यूअल सिटीज़न हैं, यहाँ पर मौजूद है और उन्हीं के ज़रिए से हम दावत शादी अनाउंस किए थे. इस बार भी हम हमारी जो फिल्म है आने वाली सलीम जहांगीर इन अमेरिका, हमारे जनाब इफ्तिखार शरीफ साहब के ज़रिए से ही हम इसको अनाउंस किए हैं. और इफ्तिखार शरीफ साहब ही हमारे लिए, हमारी इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट है, बहुत बड़ा इनक्रेजमेंट है. और इस फिल्म आज इस प्रोडक्शन, डॉलीवुड फिल्म्स प्रोडक्शन के साथ हमारा जो कोलैबोरेशन हुआ है, आर्ट स्पॉट शिकागो और लाइव विजन. आर्ट स्पॉट शिकागो जिसके फाउंडर CEO उरुसा रहीम और फहद जुबेरी और फराहान इदरीस, जो के लाइव विजन के हैं, उनके साथ हमारा टाई अप हुआ है. और ये टाई अप ज़ैर सरपरस्ती हमारे जनाब इफ्तिखार शरीफ साहब के ज़रिए से हुआ है. तो ये एक प्राउड मोमेंट है हैदराबाद इंडस्ट्री के लिए. और हम कोशिश करेंगे कि अच्छी फिल्म ऑडियंस को, जिस तरीके से हम दावत शादी दिए थे, नेक्स्ट हमारी जो फिल्म US में, अमेरिका में जो शूट होने वाली है, उसको भी एक फैमिली इंटरटेनर की तरह हम पेश करेंगे. और लास्ट मैं सबका हमारी टीम का, जो कि कास्ट हमारी है, सलीम है, अजीज़ भाई है, फिरोज़ है, सिराज भाई है, साजिद भाई है और सुफियान भाई, मूसा भाई वगैरह, हम सबका स्पेशल थैंक्स के ये लोग का बहुत बड़ा सपोर्ट रहा. और उम्मीद करता हूँ कि आगे भी हम इन सब का जो है सो सपोर्ट रहेगा. और ख़ासकर हमारे दौलत भाई, जो कि उनकी सरपरस्ती में हम तकरीबन काम करते हैं, तो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया. अनमन थैंक यू. अंदर नाकू सलीम फेकू लागा आइडेंटिफाई चेस्ता रू. लाइक इंग्लिश फिल्म इंडस्ट्रीज हॉलीवुड, मुंबई फिल्म इंडस्ट्रीज बॉलीवुड, तेलुगु फिल्म इंडस्ट्रीज टॉलीवुड, our Dakni film industry is called Dollywood. And this film Daawat Shaadi, which is released, has become a massive hit. And thanks to the audience who liked our work. And I would like to congratulate all my team here, everyone, even a light boy, to the director and everyone who has been so helpful. And Iftikhar Sharif Sahab, who's here, who's been very supportive to us, he did the Mahurat of our film Daawat Shaadi. He's been lucky for. So a miracle happened in 2005. Producer called Sridhar Rao took a step and he made Angrez. And it became such a massive hit. And then large number of producers, R.K. Garu, Siraj Bhai, Masood Ali, everyone, and then that's how the industry came into existence. That we are collaborated with two big companies of United States of America. One is ArtSpot Chicago and one is Live Vision Entertainment. So here we are announcing our forthcoming film, and as everyone saw Angrez,
it was a big hit, and our chemistry was also big hit, like myself, Jahangir and Mast Ali, Salim Pheku. So we came up with a name called Salim Jahangir in America. So I'd like to thank Iftikhar Sharif Saab, who took this step and taking our cinema, Deccani cinema, which is a very small industry, to a next level. And also major support from director Syed Hussain. He has a very good vision, and I hope lots of success that we should achieve soon. Thank you so much. Thank you so much, one and all. The producer of Daawat e Shaadi. पहले तो मैं सारी मीडिया और ऑडियंस का फिर से एक बार शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. और जो है दावत शादी, जो कि आप लोग सब जानते हैं कि एक हिट बन चुकी है, अभी हर थिएटर्स में हाउसफुल जा रही है. सो हम लोग उसके चलते हुए अभी आगे चल के एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करने का प्लान कर रहे हैं याबा प्रोडक्शंस की तरफ से और डॉलीवुड फिल्म्स की तरफ से. एक्चुअल मेन चीज़ क्या है यहाँ पर, जैसा कि महाराष्ट्र मराठी फिल्म्स है, तमिल फिल्म्स है, ये लोग के रीजन्स जो है बड़े हैं, यानी कि थिएटर्स ज़्यादा है वो लोग के. और अपना जो है निज़ाम टेरिटरी में क्या है, कम थिएटर्स है, और ख़ासकर हैदराबादी मूवीज़ को थिएटर्स नहीं दिए जाते हैं. इसकी वजह एक ही है कि हर कोई यहाँ पर छोटे छोटे बजट में मूवीज़ बना रहे हैं अपने अपने अंदाज में, तो इसकी वजह से मार्केट ख़राब होती जा रही है. रिलीज़ के बाद जो है मार्केट फिर से आगे बढ़ने के चांसेस स्टार्ट हो चुके हैं, जैसा कि अंग्रेज़ के टाइम पे हुआ था, वो फिर से शुरू हो गया है पब्लिक में क्रेज़ हैदराबादी मूवीज़ को लेके. तो आगे भी ऐसी मूवीज़ बनेंगे. अभी जैसा कि इफ्तिखार शरीफ भाई ने अनाउंस किया है ये सलीम जहांगीर इन अमेरिका मूवी के बारे में, वो भी दावत शादी से ज़्यादा हिट जाएंगी मूवी. तो फिर से एक बार मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ. शुक्रिया अदा करते हुए ख़त्म करता हूँ. सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ, उसके बाद हमारे इफ्तिखार साहब जो हैदराबाद के टैलेंट को वर्ल्ड वाइड फेमस करते हैं. हम लोग कभी सोचे नहीं थे कि अमेरिका में जाके इसका ट्रेलर लॉन्च करेंगे, और अब ट्रेलर तो लॉन्च कर चुके हैं हम लोग, और उसका मूवी भी हमारा रिलीज़ हो गया है अल्लाह के हुक्म से, सुपर डुपर हुआ हुआ है. और अभी एक जो मूवी हमारी प्लान कर रहे हैं सलीम फेकू एंड जहांगीर इन USA, ये बड़ी खुशी की बात है हैदराबाद इंडस्ट्री के लिए कि आज हैदराबाद इंडस्ट्री इस लेवल पे, इस मुकाम पे जा रही है. हम कभी सोचे नहीं थे कि इसकी शूटिंग सिर्फ हमारे हैदराबाद के अंदर करते थे हम लोग, हमारा एक छोटा सा दायरा है, लेकिन आज दायरे को बड़ा करने वाले हमारे इफ्तिखार शरीफ साहब के काफ़ी शुक्रगुजार है पूरी हैदराबाद इंडस्ट्री. और इसमें हमारी इस मूवी में दावत शादी में हमारी पूरी इंटायर टीम का और हमारे सिराज भाई, साजिद भाई, इस सब जनों का काफ़ी सपोर्ट रहा है. हैदराबाद में पूरे हैदराबादी फिल्म में फर्स्ट कलेक्शन है कि सबसे ज़्यादा कलेक्शन किया हुआ है थिएटर्स में, और बहुत बढ़िया डायरेक्शन है. और तीनों गुल्लू दादा, सलीम फेकू, अजीज़ नासिर बहुत अच्छा काम किए हैं, और काफ़ी पहले फैमिली फिल्म यही है कि बहुत अच्छा दावत शादी. और फिरोज़ मियाँ का भी बहुत काम बढ़िया है इसमें, सबका काम बहुत बढ़िया लेके गया है डायरेक्टर. और ये इस फिल्म में सुम्मे प्यारी चार हीरो को पूरा एंडिंग बहुत अच्छी तरह किया है सबका. मैं बहुत अच्छी तरह काम अच्छा दिखा है मेरे को. और आगे जो है, आगे भी जो फिल्म है सलीम फेकू और आपके अजीज़ नासिर का, बहुत बढ़िया रहेगा आगे भी इंशाल्लाह. इससे ज़्यादा कलेक्शंस करेंगी, और ये फर्स्ट टाइम पूरे मल्टीप्लेक्स में रिलीज़ हुआ है. इंशाल्लाह इससे ज़्यादा थिएटर्स में अल्लाह चाहे तो वो फिल्म भी रिलीज़ होंगी. और इफ्तिखार शरीफ साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ. नो, आई वुडंट डू दैट. सो आई चूज द ट्रेडिशनल साइड, आई गेस. माई फ्रेंड्स वुड डिस्क्राइब मी एज
quite crazy. So he'd always explain to me before the scene, like, what some things meant and just help me on the spot. He made a particular dress to make myself sensual or sexy on a screen. I know my potential that I can look really sensual because I want to in a ghagra choli or a sari or a salwar kameez also, because that's my acting or my basically.